सुबह का समय था। पार्क में ठंडी हवा चल रही थी। लाल टी शर्ट पहने राजू खुशी खुशी टहल रहा था। तभी अचानक राजू रुक गया। उसकी नजर जमीन पर बैठे एक छोटे से पक्षी पर पड़ी। वह उड़ नहीं पा रहा था। वह समझ गया कि पक्षी भूखा और प्यासा है। रुए ने तुरंत अपने हाथों में पानी लिया और प्यार से पक्षी को पिलाया। फिर वो कुछ दाने लाया और धीरे धीरे उसे खिलाने लगा। थोड़ी देर बाद पक्षी ने अपने पंख हिलाए और आसमान की और उड़ गया। रूए मुस्कुरा उठा। आज उसने सीखा कि छोटी सी मदद भी बहुत बड़ी खुशी दे सकती है। फिर रूए कैमरे की ओर देखकर बोला, तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।